Hello guys, so today's my video topic is unboxing my new Ambren P1122 power bank and little compare with old P111 power bank. So firstly I unbox my new Ambren P1122 power bank. So पहले मैं इसे ओपन कर रहा हूँ। तो देखिए फ्लिपकार्ट से मैंने ये ऑर्डर किया थोड़ी दिन पहले, तो आज ये डिलीवर हुआ। तो ये है 1122 का न्यू मॉडल का पावर बैंक। तो देखिए मैं इसे ओपन कर रहा हूँ। देखिए तो ये है इसका USB केबल जो इससे चार्ज अप के लिए और इससे फ़ोन को चार्ज के लिए यूज़ किया जाता है। तो इसको चार्ज करने के लिए फ़ोन का जो एडाप्टर है उससे इसे कनेक्ट करना पड़ेगा और इसे चार्ज देना पड़ेगा। तो ये है मेरा पावर बैंक। देखिए P1122 मॉडल है एम्ब्रेन। ठीक है, देख तो प्लास्टिक से मुड़ा हुआ है अभी। देखिए बहुत ही कूल मॉडल है ये, पहले P1111 से बहुत अच्छा है। तो इसका बेनिफिट है, ये 3 पोर्ट है, एक साथ 3 मोबाइल को चार्ज या कैमरा चार्ज दिया जा सकता है। इसका इनपुट के लिए एक बटन है, इनपुट के लिए ये है। तो इससे यहाँ पर पावर बैंक को चार्ज दिया जा सकता है इससे। और ये इसका पॉइंट है। तो देखिए अभी इस पर 2 लाइट है, मतलब इसका हाफ चार्ज है। तो और इसका ये है टॉर्च। तो ये है टॉर्च, ये 360 मूव कर सकता है। तो देखिए मैं टॉर्च जला रहा हूँ। सॉरी, एक सेकेंड। तो देखिए ये टॉर्च जल गया। तो ये 360 मूव कर सकता है, ताकि आपको ये पहले वाले मॉडल से बहुत अच्छा है। तो देखिए पूरा पूरा मूव हो रहा है। तो अगर इसे टॉर्च से बंद कर रहा हूँ तो इसे देखिए बंद हो गया। तो अभी इसके चार्ज है 2 और इसका आउटपुट का पोर्ट है 3 एंड इनपुट का 1। तो मैं इसे अभी मेरा जो पुराना है P111 इससे कंपेयर करूँगा। तो देखिए दोनों ही बिल्कुल एक तरह से सेम ही है। तो यहाँ पर भी 4 लाइट्स है, यहाँ पर भी 4। यहाँ पर से डिफरेंस है, ये पास में है स्विच और ये सामने है। तो इस पे 2 पोर्ट है, इस पे 3 और इस पे जो 1 है और इस पे 1 पे इसका टॉर्च लाइट उतना अच्छा नहीं है इसकी तरह, क्योंकि इसका एक ही है। देखिए ये सिर्फ सीधा हो सकता है, पर इसका 360 है। तो ये बेनिफिट्स है। तो इसका प्राइस थोड़ा हाई है P1122 का 1749। तो ये ऑफ़र में अभी 849 पे है और ये है 699। तो आप पावर बैंक ख़रीदना चाहते हो तो ये P1122 ही अच्छा है, क्योंकि इसका बैटरी बैकअप लगता है थोड़ा P111 से अच्छा है। तो गाइस, तो यही था आज का वीडियो का यही था वीडियो का टॉपिक। सो होपफुली आपको अच्छा लगे। तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू।